आज हमारे यहाँ मार्केट है। आज इतना ज़्यादा मतलब बारिश की वजह से सारे कपड़े आज इधर बरामदा में ही सुखाएंगे। इतना सारा कपड़ा पता नहीं सूखेगा नहीं सूखेगा। पूरा दुकान के सामने धो के सुखा दी है छोटी वाली बहन। बारिश इतना ज़्यादा हो रही है कि थमने का नाम नहीं है।